राधे राधे फ्रेंड्स, आज मैं बच्चों की खांसी के लिए घरेलू उपाय लेकर आई हूँ। इसमें फ्रेंड्स आप खांसी होने पर बच्चों को हल्दी के साथ शहद मिलाकर दे सकते हैं। इसे आप 1 साल के ऊपर के बच्चों को भी दे सकते हैं। तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर और शहद मिलाकर भी बच्चों को खिला सकते हैं। आप एक लहसुन की छोटी सी कली को बारीक काटकर शहद में मिलाकर बच्चे को दे सकते हैं। बच्चे का कफ निकालना है तो छाती पर सरसों के गुनगुने तेल की मालिश करें। इससे उसको बहुत ही फ़ायदा होगा। और दोस्तों, ये जानकारी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।